तो दोस्तों ये देखिए, हमारी जो स्टफिंग है बनके तैयार हो गई है। स्टफिंग के लिए देखिए हम क्या इस्तेमाल में ले रहे हैं। नारियल का बुरादा, इसे आप घर में ही आराम से पीस लेना मिक्सी के जार में। चीनी का पाउडर, आलमंड वाले बादाम, ये बिल्कुल ग्रेट करे हुए है, या मोटा मोटा, या किशमिश। आप पंचमेवाओं में कोई भी चीज इस्तेमाल में ले सकते हैं, मात्र हम 4 चीज का ही इस्तेमाल कर रहे हैं। तो सबसे बड़ा एक बाउल लेंगे पहले, नारियल का बुरादा, बादाम मोटा मोटा या बारीक कोटा हुआ, किशमिश, चीनी का पाउडर, इन सभी को मिक्स करेंगे। देखिए मिक्स होने के बाद इसमें लगभग 1 चम्मच देसी घी डालेंगे, इससे टेस्ट जो है और बढ़ जाएगा इसका, और इसे मिक्स कर देंगे। तो दोस्तों ये देखिए, हमारी जो स्टफिंग है बनके तैयार हो गई है।